बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साइम होम्योपैथिक इनफर्टिलिटी क्लिनिक से आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। अभी गर्मियाँ तो गुजर गई हैं, आगे सर्दियाँ आ रही हैं, तो सर्दियों में कोल्ड एलर्जी के वजह से बहुत ज़्यादा केसेस आते हैं। आज मैंने मुख्तसर बात इस मौजू के ऊपर करनी है कि अक्सर लोग कहते हैं कि डॉक्टर साहब मुझे छींकें बहुत ज़्यादा आती हैं। चूँकि ये नुक्ता इतना कीमती था कि इसके ऊपर एक पूरी फुल फ्लैज वीडियो बनती थी, तो मैंने कहा कि इन दो दवाइयों को फोकस कर दूं। छींकों की जो एलर्जी होती है उसकी मरकज़ी एक दवाई होती है एलम सिपा। एलम सिपा अगर गर्मियों के अंदर एलर्जी हो तो एलम सिपा टॉप की दवाई है। अगर यही छींकें सर्दियों में आती हों ठंड की वजह से तो इसकी दवाई होती है सबाडिला। आप बाकी जो प्रोटोकॉल इस्तेमाल कर सकते हैं उसके साथ साथ एक डोज रोज़ाना गर्मियों के अंदर एलम सिपा 1 ml यूज़ किया करें, और उसके साथ अगर यही छींकें जो बीमारी होती है एलर्जी वाली, अगर छींकें सर्दियों में आती हैं ठंड की वजह से या खुली हवा में एलर्जी होती है तो उसकी एक ख़ास दवाई होती है सबाडिला। सबाडिला सर्दियों की एलर्जी की छींकों की खास दवाई है, और जो गर्मियों की छींकों की एलर्जी की खास दवाई होती है वो एलम सिप है। बहुत शुक्रिया, मेरे लिए खास दुआ भी किया करें। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया।